आखिर फैक्ट्री में जहाज को कैसे बनाया जाता है? हम आम इंसानों के लिए तो ये बनाना इम्पॉसिबल है। इसके लिए सबसे पहले इंजीनियरिंग और बहुत ही ज्यादा हैवी मशीनरी लगती है। जैसे कि बोइंग नाम की जो फेमस प्लेन कंपनी है, वो अपने जहाज को 3 टुकड़ों में बनाती है, यानी 3 पीस को अलग अलग बनाती है और फिर उन्हें जॉइंट करती है। और उन्हें जॉइंट करने के बाद बॉडी तैयार हो जाती है, जिसमें फिर 5 विंग्स लगाए जाते हैं, 2 आगे के बड़े वाले, फिर 2 पीछे के छोटे वाले और एक टॉप का विंग। जिसके बाद उसके सारे इंटीरियर्स को तैयार किया जाता है, अच्छे से लाइटिंग की जाती है, इलेक्ट्रिक वर्क किया जाता है, सीटिंग लगाई जाती है, इंजन और बाकी सारी चीजें फिट किए जाते हैं। फिर अंदर से कई टेस्ट किए जाते हैं और आखिर में कुछ टेस्ट ड्राइव्स करने के बाद बस 9 दिन के अंदर एक पूरा प्लेन बन जाता है।